एवरीवन, दिल्ली की सड़कों पे हूँ मैं और रनिंग करने के लिए आई हूँ। सुबह के 5:30 बज रहे हैं और देखिए बहुत ही फॉग है। बहुत ही ठंड हो रही है, धीरे धीरे फॉग हट रहा है। पर मॉर्निंग में रनिंग करने मतलब रनिंग कर लिया कि बोला भी नहीं जा रहा है मेरे से। रनिंग करना अच्छा होता है, मॉर्निंग में करे तो और भी बेस्ट है। इफ़ यू लाइक माई वीडियोस, लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।